सर्दियों का मौसम आते ही घर के बच्चे बुजुर्ग सभी खांसी और सर्दी जुकाम से परेशान हो जाते हैं। यहाँ अंग्रेजी दवाइयों का असर भी बेअसर लगने लगता है। एक बार यह होम रेमेडी आप ट्राई करके देख लीजिए। पूरी सर्दियों में आपको बिल्कुल भी जुकाम नहीं होगी। आपको करना क्या है, 15 लौंग लेनी है, 12 इलायची लेनी है, उनको अच्छी तरीके से रोस्ट करके पाउडर बना लेना है और शहद में मिक्स करके रोज सुबह शाम लेना है। 1 हफ्ते ऐसा करने से रोज की सर्दी जुकाम से आपको छुटकारा मिल जाएगा। इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कीजिए और जानकारी अच्छी लगे तो आईडी को फॉलो कर लीजिए।